मैं अभी अभी जस्ट घर आई हूँ ऑफिस से और मैं सफाई कर रही थी क्योंकि सुबह ज़्यादा सफाई हो नहीं पाती है तो मैं शाम को करती हूँ जो रह जाता है। तो मैं सफाई कर रही थी, किचन की बालकनी से बाहर आई, किचन की बालकनी गेट बंद था, शीशे में से मुझे कुछ दिखाई दिया और लिटरली जो मैंने देखा मैं उसे देख के शॉक थी। देखो यार, ये इसको किसी ने मार दिया गाइस। ये बेचारा यहाँ छुपा हुआ है, आई डोंट नो यहाँ कौन आया पीछे। उसकी मम्मा वहां बैठी हुई है, आई डोंट नो कौन आया कब आया, क्योंकि मैं तो सुबह निकल गई थी। जब मैं घर आई हूँ ना, मैं अभी पूरी बॉडी पे इसकी ब्लड हो रखा है। बालकनी बिल्कुल ओपन है, ऑब्वियसली कोई भी आ सकता है, मतलब ये 10th फ्लोर है। तो या बिल्ली या बंदर, आई डोंट नो, तो यहाँ डेली दाना वगैरह दे रही थी तो मुझे ऑब्वियसली अटैचमेंट हो गया था एंड फील सो बैड।